हेलो दोस्तों, मैं आदित्य मोहन ठाकुर आपको इंग्लिश पढ़ना लिखना सिखा रहा हूँ। आज कॉन्सोनेंट्स के नंबर है, तो कॉन्सोनेंट्स हम जानेंगे कि उसको हिंदी में क्या कहते हैं। इसके बाद मैं आपको सी का साउंड भी बताऊंगा कि सी का साउंड कहाँ पर क्या आता है। तो पहले ये पढ़ लेते हैं, उसके बाद सी का साउंड करते हैं। तो बी की आवाज़ आता है ब के लिए, सी की आवाज़ आता है स और क के लिए। ये क्वेश्चन भी पूछा था कमेंट में किसी ने, उसका जवाब है सी जो क की आवाज़ निकालता है अगर अकेला सी है तो, जैसे CAN कैन बना, लेकिन सी के साथ अगर एच है तो वो च की आवाज निकालता है, जैसे CHOOSE चूज। तो यहाँ पे च की आवाज निकाल रहा है, यहाँ पे क की आवाज निकाल रहा है। तो वो जब आप पढ़ते रहेंगे तो धीरे धीरे आपको पता चलने लगेगा। अब डी ड की आवाज निकालता है, एफ फ की आवाज, जी ग की आवाज, एच ह की आवाज। अभी वीडियोस देखते रहें, अपने आप समझ में आएगा। धीरे धीरे पढ़ने लगेंगे तो अपने आप आदत बन जाएगी आपकी। जे ज की आवाज, के क की आवाज, एल ल की आवाज, एम म की आवाज, एन न की आवाज निकालता है। उसके बाद पी प की आवाज, क्यू क की आवाज, आर र की आवाज, एस स की आवाज, टी ट की आवाज, वी व की आवाज, डब्ल्यू वी व की आवाज निकालता है और वी वी व की आवाज निकालता है। एक्स कस की आवाज निकालता है, वाई य की और जेड ज की। तो ये कॉन्सोनेंट्स के पूरे हो चुके हैं। अब हम सी की बात करते हैं। सी का साउंड जो है वो, सी का साउंड ई की भी आवाज निकालता है, टी की भी आवाज निकालता है और वाई आई की भी आवाज निकालता है और वाई की भी आवाज निकालता है। कहाँ पर? अगर लास्ट सी जो है, सी के आगे ई हो, आई हो, यू हो तो वो स की आवाज निकालता है। सी के आगे अगर ई हो, आई हो और वाई हो तो वो स की आवाज निकालेगा। किसकी? सी के आगे अगर ई हो, आई हो, वाई हो तो वो स की आवाज निकालेगा। कैसे? RICE राइस, सी के साथ ई है तो यहाँ पे किसकी आवाज निकालेगा? स की। राइस, तो राइस का मतलब चावल। नाइस, नाइस, नीस, नीस का मतलब भतीजी। पाइस, पाइस का मतलब पैसा। सीज, सीज का मतलब रुकना, किसी काम को सीज कर देना, रोक देना। तो क्या था? राइस चावल, नीस भतीजी, पाइस पैसा और सीज रुकना। इसी तरह से अब ये सारे ई के एग्जाम्पल थे। अब आई के, जैसे CI तो बना ये स की आवाज निकालेगा, सी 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 सी। तो यहाँ पे बना सिटी जन, सिटीजन मतलब नागरिक। सिगार, सिगार का मतलब बड़ी सिगरेट। सर्कल, सर्कल का मतलब घेरा। सीने, CI से सी की आवाज निकालेगा, सिनेमा चलचित्र। साई, साइक्लोन, साइक्लोन मतलब तूफान। आईसी, आईसी। अब वाई की आवाज यहाँ से शुरू हो गई। वाई की आवाज भी किसकी आवाज निकालता है? स की। आईसी, तो क्या बना? बर्फीली या बर्फीला। साइक्लोन, साइकिल, साइकिल बना आपका साइकिल ही बनता है। और सिफर, सिफर का मतलब होता है शून्य। इसके साथ ही यदि सी के साथ आई और ए हो लास्ट में तो श की आवाज आती है। अगर सी के आगे आई और ए हो तो श की आवाज निकालती है। जैसे यहाँ पे सोशल, सोशल में सामाजिक, तो सी के बाद IA आया तो वो श की आवाज निकालेगा, सोशल सामाजिक। रेशियल, रेशियल का मतलब वंश संबंधी, वंश की बात जिसमें होती है। म्यूजिशियन, म्यूजिशियन मतलब संगीतकार, इसमें हो गया तो श की आवाज आती है यहाँ पे। सी के बाद अगर IA हो तो। ऐसी फेशियल, फेशियल का मुख संबंधी, अगर मुख से जुड़ी हुई कोई बात हो तो उसे फेशियल कहते हैं। तो यहाँ पे सी के साउंड हमने पढ़े हैं। सी के और साउंड है, इस पार्ट में मैंने आधे ही शब्द लिए हैं, आधे शब्द मैं अगले पार्ट में लूंगा। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट करें कि ये इस तरह की वीडियो आपके समझ में आ रही है और आपका फ़ायदा हो रहा है। मैं इंग्लिश उन लोगों को सिखा रहा हूँ जिनको बिल्कुल पढ़ना लिखना नहीं आता, बिल्कुल बेस से सिखा रहा हूँ मैं। बेस से जाकर फिर एडवांस लेवल पे जाऊँगा। तो यहाँ पे वीडियोज़ को अभी समर्थन की मुझे ज़रूरत है, मेरा वॉच टाइम पूरा नहीं होता है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और वीडियो को देखते रहें, सीखते रहें। प्रैक्टिस मेक अ मैन परफेक्ट। अभ्यास जो है किसी को भी परफेक्ट बना देता है। तो प्रैक्टिस करते रहें, सीखते रहें। थोड़ा अभी क्वालिटी के साथ कंप्रोमाइज़ करें, धीरे धीरे क्वालिटी भी बढ़नी शुरू हो जाएगी। तो आपका समर्थन ही मेरे लिए सब कुछ है। मुझे सपोर्ट करते रहें। धन्यवाद। थैंक यू।